machine properly. I'll learn you step by step. पहले अपनी वॉशिंग मशीन को पूरी तरह खोल ले। वॉशिंग मशीन खुलने के बाद आपको ऐसी दिखाई देगी। आप बिल्कुल भी न डरें। ये देखिए, ये इस प्लास्टिक का ड्राई वॉश पोर्शन है और ये ड्रायर पोर्शन है। और ये वॉशिंग मशीन का कैबिनेट है, इसपे वॉशिंग मशीन का ड्रायर एंड वॉशिंग टॉप फिक्स रहता है। तो आप देख सकते हैं ये वॉश मोटर है, ये ड्रायर की मोटर है। वॉशिंग मशीन में और कोई पार्ट्स नहीं होते हैं सिर्फ इन दो मोटरों के अलावा। ये ड्रायर का काम करती है, ये ड्रायर का काम करती है, ये वॉश का काम करती है। दोनों टब इसी पे कसे होते हैं। इंस्टॉल योर गियर बॉक्स। इसमें मोस्टली प्रॉब्लम ये आती है देखने में कि कभी इसमें पानी लीकेज होने लगता है, तो आप इसको बिल्कुल भी आप घबराए ना, आप इसको खोल सकते हैं। ये 6 स्क्रू पे कसा होता है, आप देखें। इसको आप गौर से देखें। ये इसको भी ठीक किया है, ये नट लूज हो जाता है मोस्टली। ये देखिए, पहला स्क्रू प्रॉपर लग चुका है होल में, एंड सेकंड स्क्रू एंड थर्ड एंड सेकंड लास्ट एंड लास्ट। आप देख रहे हैं स्क्रूइंग द स्क्रू। ये ड्रायर पोर्शन होता है, ये इसका ब्लोअर कहलाता है, जो पानी को मोटर के पास आने से रोकता है। आप रोशनी के अभाव में वीडियो को थोड़ा कम देख पा रहे होंगे, मैं आपको नजदीक से दिखाता हूँ। ये देखिए, यहाँ से पानी बाहर आता है, ये ड्रेन चेम्बर है, इसका कंपाइल यूनिट रहता है। कभी कभी यहाँ से भी लीकेज होना शुरू हो जाता है, तो आप घबराए नहीं, आप इसको खोल के यहाँ पे एम-सील का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ड्रेन करने के लिए है, ये उसका लॉक है, लॉक अनलॉक हुआ, ये लॉक हो गया, ये अनलॉक, ये लॉक, ये अनलॉक, ये लॉक। ओके, कभी आपकी मशीन में चलते हुए आवाज करेगी, तो आप समझ जाएं कि उसका गियर चेम्बर में प्रॉब्लम है। ये इसका कैबिनेट है, इसमें वॉशिंग मशीन को फिट किया जाएगा। तो आपने देखा इंजीनियर अमित के साथ कैमरामैन उदित निगम। ये देखिए, ये इतना हल्का होता है, इसका वेट मुश्किल से पकड़े हुए। ये पूरा फाइबर का बना हुआ है, आप इसको देख सकते हैं। तो काफी आसानी से इसके अंदर फिट किया जा सकता है। ये देखिए, बहुत आसान काम है, इसको आप घर पे भी कर सकते हैं।
ये देखिए, ये देखिए, इसको चारों साइड की केबिन से उसको प्रॉपर इसमें शिफ्ट करना होता है। पापा पीटर पेन लेने चलो ना। अभी इसके बाद नेक्स्ट वीडियो आपको दिखाएंगे हाउ टू रिपेयर वीडियो गेम। हमारा पूरा सीरियल है 110 एक एपिसोड का। ये देखिए, बकायदा हम लोगों ने इसमें इसको फिट कर दिया है। इसके सॉकेट में इसके कैबिनेट को बिठाना होता है। एक बार इसके सॉकेट में इसका कैबिनेट बैठ जाता है फिट, ये अब हो गया, ये बिल्कुल फिट, आप देख सकते हैं। बिल्कुल फिट हो गया। इसका फर्स्ट स्क्रू कसा जा रहा है, आप देखिए। आपको लेबर करना होगी थोड़ी तो। अनय अनय ये देखिए, इसका थर्ड स्क्रू, स्क्रूइंग बॉय अमित निगम। आप सोचते होंगे कि ये काफ़ी मुश्किल काम है, पर ये बहुत मुश्किल काम नहीं है। सिर्फ 6 स्क्रू पे कसी रहती है इसकी कैबिनेट, इसकी प्लास्टिक की बॉडी। और आप ये ध्यान रखें कि आपके घर पे ऐसे लोग हो जो वॉशिंग मशीन को खोलने की परमिशन दें। ये देखिए, इसका इलेक्ट्रॉनिक पोर्शन जो है उसको फीड किया जा रहा है, जिसपे इसके डोर फिक्स रहते हैं। घर पे कई चालाक लोग भी होते हैं, उनकी फोटो आपको दिखाता हूं मैं। आपको मशीन रिपेयरिंग या किसी भी चीज़ की रिपेयरिंग के लिए प्रॉपर टूल्स होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास टूल्स नहीं है तो आपको खोलने में दिक्कत आ सकती है, इसलिए आप पहले टूल्स अरेंज कर लें। स्टार टूल्स, जिसको प्लस टूल्स भी बोलते हैं, माइनस टूल्स भी होना चाहिए आपके पास, और डिफरेंट माउथ के स्क्रू ड्राइवर्स। नहीं करना चाहता ना मैं। एक और जानकारी देना चाहूँगा मैं, अगर आपकी प्लास्टिक कोई चीज़ टूट जाती है तो आप उसको क्यूफिक्स से जोड़ सकते हो। क्यूफिक्स में अगर आप कोई प्लास्टिक चीज़ को जोड़ रहे हैं और आपको लग रहा है कि वो कमज़ोर जुड़ी है, तो आप उस पर थोड़ा सा पत्थर का चूरा डाल दें, रेत डाल दें आप उसके ऊपर, तो वो बिल्कुल आरसीसी के जैसे मजबूत हो जाएगी। हाँ, आप पत्थर का बारीक चूरा करके उस जॉइंट में डाल दें, पहले क्यूफिक्स लगा दें उस प्लास्टिक पे, फिर थोड़ा उसका पत्थर का चूरा उसके ऊपर डाल देंगे तो वो बहुत मजबूत हो जाएगी। क्योंकि पत्थर के चूरे के जो क्रिस्टल हैं वो आपस में मिलके एक स्टोन के माफिक आपको स्ट्रेंथ देंगे।